अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। ये चैना गाड़ी है 70 सीसी 2000 तकरीबन 15 मॉडल है। ये जो गाड़ी है इसकी टैबक चेन आवाज़ कर गई है। कस्टमर कहता है मैं बार बार चेंज करा करा के थक गया हूँ, लेकिन इसका आवाज़ जो है नहीं ख़त्म हो रहा। तो आज इसकी टैबक के हवाले से जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये इंजन क्यों आवाज़ कर रहा था, इसकी टैबक चेन क्यों आवाज़ कर रही थी और किस वजह से कर रही थी। तो आपको स्टार्ट करके भी मैं इसका जो है आवाज़ चेक कराऊँगा। तो ये बार बार टैबक चेन चेंज करने से भी ये आवाज़ नहीं ख़त्म होता, तो उसकी क्या वजह होती है। जो चलते हैं आपको स्टार्ट करके गाड़ी चेक करा। आपने सुना कैसे ये इस गाड़ी की जो है टैमक चैन आवाज़ कर रही थी। तो इसके काफ़ी सारे वजूहत होते हैं टैमक चैन आवाज़ करने के। तो पहले मैं ये जो मैग्नेट कवर होता है ये उतार दूं, बाद में आपको जो भी मुझे मसला नज़र आएगा वो आपसे शेयर करता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ आप वीडियो लास्ट तक देखते रहेंगे, क्योंकि ये कस्टमर बोलता है मैं टैमक चैन बार बार चेंज करा करा के थक गया हूँ, लेकिन ये आवाज़ कम नहीं हो रहा। तो उम्मीद करता हूँ आप लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहेंगे और आपको भी फॉल्ट का पता चलेगा कि टैमक चैन क्यों आवाज़ कर रही थी, किस वजह से कर रही थी।
अब मैंने ये जो गाड़ी है वो मुकम्मल खोल ली है। इसकी टैमक चेन बिल्कुल ख़त्म हो गई है, क्योंकि ये टैमक चेन भी आप चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि ये बिल्कुल लूज़ हो गई थी। तो ये जो हेड सिलेंडर से ये घस रही थी, तो इस वजह से टैमक चेन ख़त्म हो गई है। लेकिन ये ख़त्म होने की वजह क्या है, ये भी हम टेंशनल रॉड खोल के आपको चेक कराते हैं। तो आप ये देखें, टेंशनल रॉड का जो ऊपर रबड़ लगा होता है वो भी बिल्कुल ख़त्म है। अंदर वाली जो गोली होती है वो भी बिल्कुल ख़त्म है, क्योंकि ये प्रेशर वगैरह बनाती है, तो इसलिए चेन को टाइट रखती है। तो ये बिल्कुल टेंशनल रॉड जो है वो ख़त्म हो गई है। तो ये हम टेंशनल रॉड वगैरह भी चेंज करेंगे, और इसके नीचे जो स्प्रिंग लगता है वो भी हम चेंज करेंगे। तो टैमक चेन और रोलर रबड़ भी हम चेंज करेंगे। इसकी एल पंप गिररी वगैरह सही है, लेकिन इसकी जो मसला था वो टेंशनल रॉड का था, जो बार बार टैमक चेन ख़त्म हो जाती थी। तो कस्टमर बार बार ये चेंज करा के टैमक चेन थक गया था। तो इसलिए इसका जो मुझे फ़ॉल्ट नज़र आया वो टेंशनल रॉड का फ़ॉल्ट नज़र आया। तो अब हम सारा सामान जो है इसमें फ़िट करेंगे। फ़िट करने के बाद आपको स्टार्ट करके भी चेक करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि मज़ीद ऐसी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। तो इसके रूलर रबड़ वगैरह जो है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं टेंशनल रॉड की वजह से, क्योंकि ये काम नहीं करती थी, प्रेशर वगैरह नहीं बनाती, बार बार लूज़ हो जाती थी। लूज़ होने की वजह से जो है सिलेंडर में घिस रही थी, तो इस वजह से टैमक चेन बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो आपको हम ये फ़िट करेंगे। फ़िट करने के बाद भी आपको स्टार्ट करके चेक करेंगे, क्योंकि फ़िटिंग के दौरान हम मुकम्मल वीडियो नहीं बनाएंगे, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसलिए जो है हम सिर्फ ये आपको फ़ॉल्ट बताने के लिए वीडियो रिकॉर्ड किए, लेकिन फ़ॉल्ट निकालने के बाद भी स्टार्ट करके भी आपको चेक करेंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगी। अब मैंने मुकम्मल जो है ये फ़िट कर दिए। फ़िट करने के बाद भी आपको स्टार्ट करके भी चेक कराता हूँ। पहले आपको चेक करा रहा हूँ, ये टेंशनल रॉड जो है ये मैंने चेंज कर दिया, इसका स्प्रिंग वगैरह भी चेंज कर दिया, रोलर रबड़ वगैरह भी चेंज कर दिए। और इसकी हल्की हल्की जो है बिगिन में आवाज़ है, तो वो हल्की हल्की आवाज़ आ रही है, लेकिन टैमक चेन की जो आवाज़ थी वो ख़त्म हो गई थी। तो पहले आप आवाज़ चेक करें, तो इस गाड़ी की आवाज़ कैसे हो गया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अब ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।